आज के टाइम पे कोई भी आदमी अगर नई कार लेता है तो सबसे पहले सोचता है उसे मॉडिफाइड कराने का। अब मॉडिफाइड कराना तो ठीक है, लेकिन भाई चालान से भी तो बचना है। तो आइए जानते हैं इंडिया के टॉप 3 लीगल मॉडिफिकेशन जो कि आप अपने कार्स में करा सकते हो। तो चालान कटने से अच्छा है कि वीडियो को एंड तक वॉच कर लेना। नंबर 1 पर आती है कार कलर। आप अपने कार का कलर चेंज करवा सकते हो, लेकिन उससे पहले आपको आरटीओ ऑफिस में एक एप्लीकेशन देना होगा। उसके बाद आप कोई भी कलर करवा सकते हो, सिर्फ आर्मी कलर को छोड़कर। नंबर 2 टायर। आप अपने कार के टायर और रिम दोनों को चेंज करवा सकते हो जो कि लीगल है। नंबर 3 सीएनजी किट। आप अपनी कार में अलग से सीएनजी किट